हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। हाय फ्रेंड्स, आप देख सकते हैं फ्रेंड्स, ये किसी दूसरी शॉप से आया है मेरे पास ये फ़ोन। और यहाँ पे दो प्रिंट जो है इसके डैमेज है। यहाँ पे दो प्रिंट और एक प्रिंट यहाँ पे डैमेज है, देख सकते होंगे आप। और इसको मुझे रिप्लेस करना है। और इस बोर्ड से मैं रिप्लेस करूँगा इसको। इसमें एक ख़राब बोर्ड है। तो फ्रेंड्स देख सकते होंगे आप, इसको हम निकालेंगे मशीन की सहायता से। फिर दे तो फिर दिक्कत हो जाएगी। इसको मैं निकाल लिया फ्रेंड्स। इस पे कनेक्टर हमारा लग चुका है। और उसके बाद अभी दो ट्रैक मिस है, तो उनको भी ज्वाइन किया जाएगा। तो फ्रेंड्स देखिए, ये सेट हमने कंप्लीट कर लिया है। आप देखिए यहाँ पे अभी उल्ट नहीं लगा है जैक, इसकी वजह से। जैसे ऊपर से स्क्रू नहीं लगा, इसकी वजह से प्लेट अभी बाहर था, इसकी वजह से जो है आपको दिखाई दे रहा है स्क्रू में। तो आप देखिए इस समय जो है काम कर रहा है, देख सकते हैं। ऐसा नहीं है पीछे मैं वो हाथ लगाया हूँ, ऐसा नहीं। यहाँ पे जो है काम हो चुका है पूरी तरह से। देखिए ये जो जंपर टूट गए थे, जो बोर्ड से उखड़ा हुआ था, हमने उसको जंपर रिमूव भी कर दिया है। और प्रॉपर जो है डिस्प्ले काम नहीं कर रहा है फ्रेंड्स। तो फ्रेंड्स थैंक यू फॉर वॉचिंग फ्रेंड्स।